वुडपीकर पक्षी का वैज्ञानिक नाम पिकनिया है। इसकी लंबाई 7 सेंटीमीटर से 50 सेंटीमीटर तक हो सकती है। इनके पास मजबूत चोंच होती है जिसका उपयोग ये पेड़ों पर ड्रिलिंग करने के लिए करते हैं। इनके सिर की मांसपेशियां बहुत मजबूत होती हैं जो दिमाग को नुकसान पहुंचाए बिना लगातार चोंच मार सकते हैं। ये मृत पेड़ पसंद करते हैं क्योंकि मृत पेड़ में छेद करना आसान होता है और वहां पर इन्हें खाने के लिए कीड़े आसानी से मिल जाते हैं। वुडपेकर पक्षी एकमात्र ऐसी प्रजाति है जो ऐसी आवाज़ें निकाल सकता है जो इनके शरीर के अंदर नहीं होती। दुनिया की सबसे छोटी प्रजाति बार ब्रेस्टेड पेचुलेट है तथा दुनिया की सबसे बड़ी प्रजाति इंपीरियल वुडपेकर है।